तेरी की मक्खी, मैं तुझे छड्डागा नहीं। तू यहाँ क्या कर रही है? अरे बाप रे, इसने तो इसकी चटनी बना दी। जल्दी से मैं भी प्रोडक्ट मंगा के अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। ए भैया, ये गन तो एकदम शानदार है। ओए छोटे, शानदार है तभी तो मैंने मंगाई है। जल्दी से इसे फिक्स कर लेता हूँ, फिर मैं भी घर के काकरोच मक्खी को धूल में मिला दूंगा। ओए जल्दी से लग जा। 3, 2, 1 गेम स्टार्ट। जल्दी से ढूंढ ले मक्खी कहाँ है। तू कहाँ पे है? जल्दी से मिल जा, मैं तेरी डाक चिका कर दूंगा। ए भैया, जल्दी से ढूंढो मक्खी। ओए छोटे सबर रख, देख मिल गई। 1, 2, 3 पट से हेडशॉट। ए भैया, मुझे भी सिखाओ पट से हेडशॉट।